नमस्कार टेक ट्यूबर्स, स्वागत है आपका प्रो टेक्नोलॉजी यूजर्स की इस नई वीडियो में। और आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कैसे आप प्राइम ओएस में माइक की नॉइस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। सो लेट्स गेट इन। तो डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको एक लिंक दे रखा है एपीके फाइल का, उसे आपने डाउनलोड कर लेना है। एल्सा मिक्सर नाम की ये एपीके फाइल है। इसके बाद आपने इस एल्सा मिक्सर को इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद आपने डन में क्लिक कर देना है और प्राइम ओएस की सेटिंग्स में जाना है। इसके बाद स्क्रॉल डाउन करके अबाउट डिवाइस में क्लिक करना है और नीचे जाके बिल्ड नंबर पर रैपिडली क्लिक्स करने हैं। ऐसा करने के बाद डेवलपर ऑप्शंस ओपन हो जाएंगे। आपको बैक करके डेवलपर ऑप्शंस खोल लेने हैं। यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करके रूट एक्सेस में जाना है और एप्स एंड एडीबी में क्लिक कर देना है। इसके बाद आपने एल्सा मिक्सर को खोल लेना है। यहाँ पे सुपर यूज़र रिक्वेस्ट होगी, इसमें आपने रिमेंबर चॉइस फॉरएवर करना है और अलाउ में क्लिक कर देना है। इसके बाद ऊपर रिफ्रेश का बटन दिया है, इसमें आपने क्लिक कर लेना है ताकि ऑप्शंस आ जाएं और इस तरीके के अलग अलग ऑप्शंस आएंगे। यहाँ पे आपने सबसे पहले फ्रंट माइक में क्लिक करना है और यहाँ पे वैल्यू इसकी 1 सेट कर देनी है और अप्लाई में क्लिक कर देना है। इसके बाद फ्रंट माइक बूस्ट में जाकर इसकी वैल्यू 0 सेट करके अप्लाई में क्लिक कर देना है और यहाँ पे LFE का ऑप्शन होगा, इसे आपने 87 सेट कर देना है। इसके बाद लाइन बूस्ट में जाकर आपने इसकी वैल्यू 0 सेट कर देनी है और अप्लाई में क्लिक कर देना है। इसके बाद एक कैप्चर का ऑप्शन होगा। ये ऑप्शन आपकी विंडोज़ की तरह होता है कि आपका माइक कितनी दूर तक ऑडियो कैप्चर करेगा। तो इसे आपने अपने हिसाब से कर लेना है। वैल्यू 0 से लेकर 63 तक हो सकती है। इसके बाद आपने चैनल मोड में जाना है और इसकी वैल्यू को 2CH डाल देना है और अप्लाई में क्लिक कर देना है। स्क्रॉल डाउन करके रियर माइक का ऑप्शन होगा, इसमें आपने क्लिक करना है और इसकी वैल्यू 23 कर देनी है और अप्लाई में क्लिक कर देना है। और लास्ट ऑप्शन रियर माइक बूस्ट का है, इसमें आपने क्लिक करना है और इसकी वैल्यू 0 सेट कर देनी है। अप्लाई में क्लिक कर देना है और अब अपने प्राइम ओएस को रिस्टार्ट कर लीजिए और माइक नॉइस प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। वीडियो देखने के लिए थैंक्स टेक ट्यूबर्स। आशा करता हूँ आपको वीडियो समझ आई होगी। वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा। धन्यवाद।